प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार। आज हम फिर आप लोगों के सम्मुख उपस्थित हुआ हूँ। आज हम लोग ध्वनि कविता का अर्थबोध सारांश जानने का प्रयास करेंगे। हम पाठ शुरू करने से पहले पिछले दिनों की या पिछले दिन जो हम लोग चर्चा किए थे उस पर थोड़ी सी बात कर लेते हैं। कल हम लोगों ने कविता पाठ सस्वर कविता पाठ किया था और हमें उम्मीद है कि आप लोग भी कविता कंठस्थ किए होंगे, सस्वर पाठ किए होंगे। हमको ऐसा इसलिए लग रहा है कि एक मैं छोटा सा प्रश्न दिया था, उसका 2-3 बच्चों ने रिप्लाई उत्तर बहुत खूबसूरत ढंग से दिया था। मेरा छोटा सा प्रश्न था कि ध्वनि शब्द का क्या अर्थ होता है। देखिए, आप लोग ज्ञान का भंडार है, ज्ञान का सागर है। जब हम उसको अप्लाई करते हैं तो हमारे अंदर से बाहर निकलती है। माइका कक्षा 8 की छात्रा ने ध्वनि शब्द का अर्थ, हालांकि ये शब्द अर्थ तो सभी को आता होगा, लेकिन फर्स्ट वही होता है जो रेस में आगे निकलता है। दौड़ते तो सभी है, ज्ञान सभी के अंदर है, लेकिन ज्ञान का प्रदर्शन जो करता है वही फर्स्ट आता है। तो सर्वप्रथम हमें माइका क्लास 8 की छात्रा का उत्तर मिला कि हालांकि उन्होंने बहुत उसकी व्याख्या के रूप में लिखा था, लेकिन उसका जो खूबसूरत अर्थ था कि ध्वनि का अर्थ होता है आवाज। और इस पाठ में इसी से मिलता जुलता कवि का अर्थ है अंतर मन की आवाज। आवाज ध्वनि शब्द का जो सामान्य अर्थ है या विशेष अर्थ है, यही है आवाज, ध्वनि, स्वर जो हम बोलते हैं यही ध्वनि है। और इसी ध्वनि कविता के माध्यम से कवि ने निराश लोगों के मन में, जिसके अंदर में निराशा व्याप्त हो गई है, इस कविता के माध्यम से उनके अंदर आशा का संचार करने का प्रयत्न किया है, प्रयास किया है। तो इसके पहले सबसे पहले हम लोगों को शब्दार्थ जानना बहुत आवश्यक है, क्योंकि किसी भी पाठ में कुछ ऐसे कठिन शब्द होते हैं जो जिसका हम लोग अर्थ नहीं जान लेंगे तो समझिए कि उसका अर्थ जानने में कठिनाई होती है। तो यदि आप लोगों के पास पेन पेंसिल हो, कॉपी हो, तो मैं एक एक शब्द का अर्थ मैंने कविता की लाइन पढ़ूंगा और उसका अर्थ आप नोट कर लीजिएगा। यदि नोट नहीं भी कर सकते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से आप फिर से उसको खोल करके आप उसका अर्थ नोट कर सकते हैं। तो सबसे पहले अभी न होगा मेरा अंत। अंत का अर्थ होता है समाप्ति। और अभी अभी तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत। मृदुल माने होता है कोमल, मृदुल माने कोमल या नाजुक। अभी न होगा मेरा अंत, इसमें एक शब्द है वसंत। वसंत का मतलब होता है ऋतुओं का राजा, जिसमें हमारे अनुकूल मौसम हो। इसको हम बाद में बताएंगे कि वसंत क्या होता है, लेकिन हमारे देश में मुख्य रूप से 3 मौसम होते हैं, गर्मी, जाड़ा और वर्षा। और तीनों की एक एक उप ऋतु होती है, शिशिर, हेमंत और वसंत। और वसंत को ऋतुराज कहा जाता है। मैं थोड़ी से अर्थ बताने से पहले, चूंकि चर्चा चल रही है वसंत की, तो मैं बता देना चाहता हूं कि वसंत को ऋतुओं का राजा क्यों कहा जाता है। इसमें इस ऋतु के आने के साथ ही मौसम में थोड़ी गर्मी हो जाती है, यानी कहने का मतलब न बहुत ज्यादा सर्दी होती है और न बहुत ज्यादा गर्मी होती है। और इस मौसम में पूरा हमारा प्रकृति है नए नए पत्तों से, फूलों से, और फूलों के बाद उसमें फल भी लगने लगते हैं, लद जाते हैं। और कहते हैं कि हमारी जो प्रकृति है सतरंगी हो जाती है। और वसंत ऋतु खासकर विद्यार्थियों के लिए तो स्वर्णिम काल होता है। इसमें जो कुछ भी कहते हैं वो आसानी से सुपाच्य हो जाता है, शरीर स्वस्थ बन जाता है, और जो कुछ हम लोग पढ़ते हैं वो बड़ी आसानी से याद हो जाता है, समझ में आता है। तो चाहे वो मनुष्य हो, कोई भी जीव जंतु हो,
यह ऋतु पृथ्वी के सभी जीव जंतुओं के लिए बड़ा लाभकारी होता है। जैसे कि शहद खाने से हमारा शरीर बलिष्ठ होता है, वैसे इस ऋतु के आने से पूरा प्रकृति हरियाली से, फल फूलों से, हवाओं में मादकता आ जाती है और इसीलिए इसको वसंत कहा गया है और ऋतुओं का राजा कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। हरे हरे ये पात माने पत्तियां, डालियां तो जानते ही, कलियां, कोमल गात माने शरीर होता है। मैं ही अपना स्वप्न मृदुल माने मीठा या कोमल या नाजुक, मैं ऊपर बता चुका हूं। फेरूंगा निद्रित माने नींद में डूबी हुई या सोई हुई, निद्रित कलियों पर। कलियां माने होता है फूल, जब वो खिला नहीं होता है तो उसको कली कहते हैं। जगा माने जग जाना। प्रत्यूष माने होता है प्रभात, सवेरा, प्रत्यूष माने। और मनोहर माने बहुत सुंदर। पुष्प माने हर एक फूल, पुष्प हर एक फूल। तंद्रालस, नींद की खुमारी क्या होती है? जब आप लोग सोए होते हैं, जब घर में माता पिता जगाते हैं तो आप जल्दी उठते नहीं हैं, उसमें आलस होता है, बड़ी मुश्किल से जगते हैं। उसी को कहते हैं कि नींद की खुमारी या नींद से उत्पन्न आलस। अपने नवजीवन, नव माने नया होता है और अमृत होता है सुधा। हर्ष माने खुशी। सींच दूंगा, द्वार दिखा दूंगा, द्वार माने दरवाजा, द्वार दिखा दूंगा फिर उनको, है मेरे वे जहां अनंत माने क्या होता है? जिसकी कोई सीमा न हो, अभी न होगा मेरा। अब अगर शब्दों का अर्थ आप जान लेंगे तो अर्थ जानने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। मैंने कल भी बताया था कि यह कविता हमें बहुत अच्छी लगती है। इस कविता को पढ़ने के बाद, इसका अर्थ जानने के बाद, क्योंकि कवि ने कलियों और पुष्प के माध्यम से निराश लोगों के हृदय में आशा का, उत्साह का संचार भरने का प्रयास किया है। एक कवि के मन में, उसके अंतरात्मा में एक आवाज आती है कि जो लोग निराश हैं, जिनके अंदर आशा का संचार नहीं हुआ है, उसके अंदर वह अपने कर्तव्यों से, अपने कार्यों से कर करके उनके अंदर जोश भरने का प्रयास किया है। देखिए, जब हम लोगों के अंदर निराशा भर जाती है तो एक सामान्य कार्य भी बहुत कठिन लगने लगता है। तो प्यारे विद्यार्थियों, आपको ऐसा कभी नहीं सोचना है। कभी नहीं कहा है कि अभी न होगा मेरा, अभी अभी ही तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत। माने कहते हैं कि यहाँ पर वन माने, वन का अर्थ होता है जंगल, लेकिन यहाँ पर ये जंगल क्या है? ये जीवन रूपी उपवन। कभी जीवन रूपी, कभी को निराशा नहीं है, उसके अंदर आशा है और कह रहा है कि नहीं, मेरे जीवन का अंत अभी नहीं होगा, अभी तो मेरे जीवन में वसंत रूपी सुंदर समय आया है, अभी मेरा अंत नहीं होगा। हर लोगों के हृदय में यही होना चाहिए। नहीं। अब जैसे मैं आपको इस पाठ के माध्यम से बताना चाहता हूं कि कभी कभी बच्चे सोच लेते हैं कि नहीं, ये तो मैं प्रश्न कर ही नहीं सकता हूं। नहीं, आप लोगों को हम लोग ने बताया है इसके एसीपी के अंतर्गत कि आई कैन डू, आई विल डू, मैं कर सकता हूं, मैं करूंगा। इसी बात को इस कविता में बताया गया है। निराशा नहीं रखना है। अगर हमें कोई चीज नहीं आती है, ठीक है, बहुत लोगों को नहीं आती है, लेकिन करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जाता है सिल पर पड़त निशान।
कोई भी कार्य नहीं आना बहुत बात नहीं है, लेकिन अंदर निराशा रखना ये बहुत खराब बात है। नहीं, कभी भी हमें नहीं आता है, हम अपने शिक्षक से, माता पिता से, अपने मित्रों से उसको बार बार जानने का प्रयास करेंगे। समस्याओं पर हावी हो जाना है, समस्या आप पर हावी न होने पाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, यह कविता आप लोग कई बार अध्ययन कीजिएगा। अगर इसका कभी अर्थ न आए, हजारों बार आप पूछिएगा। इस कविता को सबसे पहले आप कंठस्थ कीजिएगा। हम बातें बहुत करेंगे, चूंकि एक दिन का पाठ नहीं है, लेकिन इसके पहले मैं आपको इसका सारांश बता देना चाहता हूं। ध्यान से सुने, और ध्यान से सुनने के बाद चूंकि आपके तो ऑनलाइन ये तो वीडियो रहेगा, आप कई बार सुन सकते हैं, तो मैं इसका सारांश बताना चाहता हूं। ध्वनि शब्द का अर्थ है आवाज, और कवि के अनुसार अंतर मन की आवाज। ध्वनि नामक इस कविता में कवि ने कलियों और पुष्पों के माध्यम से युवाओं को गतिशील और जागरूक बनाने की चेष्टा की है। प्रस्तुत कविता में कवि के अंतर मन की आवाज प्रकट हुई है। कवि का मानना है कि उसके जीवन रूपी उपवन में अभी अभी बसंत का आगमन हुआ है, अभी उसका अंत नहीं हो सकता। उसके जीवन में आने वाला वसंत सुकुमार है। जिस प्रकार बसंत के आगमन पर प्रकृति हरी भरी हो जाती है, कलियां खिलकर पुष्प बन जाती है, प्रकृति में मृदुलता एवं कोमलता छा जाती है, उसी तरह कवि या हर किसी के जीवन में भर जाती है। कवि प्रातः काल में आई अलसाई कलियों पर अपने कोमल कर माने हाथ फेर कर उन्हें प्रातः काल का संदेश देना चाहता है। यानी जिसके अंदर आलस्य है, कवि अपने रचनात्मक कार्यों से उनको अभिप्रेरित करना चाहता है कि नहीं, अभी आपके अंदर ताकत है, उठिए, अभी तो शुरुआत है। उनके आलस्य को दूर करना चाहता है। कवि स्वयं अच्छे काम करते हुए युवाओं को रचनात्मक कार्यों की ओर उन्मुख करना चाहता है। कवि अपने जीवन के अमृत अर्थात कर्तव्य भावना को बसंत की भांति चारों ओर बिखेर देना चाहता है। कवि अपने कार्यों से माने जैसे बसंत आने से पूरे प्रकृति में एक अजीब तरह की खुशबू, वातावरण शुद्ध हो जाता है, उसी प्रकार कवि ने भी अपने रचनात्मक कार्यों से लोगों तक, जन जन तक, युवाओं में, निराश लोगों में यह पहुंचाना चाहता है कि नहीं, आप भी अच्छे कार्य करके बसंत ऋतु चारों तरफ अपनी महक बिखेर दें। कवि को बार बार ऐसा लगता है कि उसका अंत निकट भविष्य में नहीं होने वाला है। अपने जीवन के प्रति देखिए, कवि कितनी अच्छी बात कह रहा है कि कवि अपने जीवन के प्रति आशावादी और कर्तव्य भावना से परिपूर्ण है। प्यारे विद्यार्थियों, हमें एक चीज इस पाठ के माध्यम से हमारे अंदर बोध होना चाहिए कि सबसे पहले हमें आशावादी होना चाहिए, और दूसरी बात यह है कि जो भी हमें वर्क मिलता है उसको पूरी लगन से पूरा करना है। इस पाठ का जो एक संदेश है कि हमें निराशा नहीं आना है। अगर मान लीजिए हमने इतना आपको सारांश बताया है, जरूरी नहीं है कि आपको समझ में आ जाए। एक बार में नहीं आएगा, 2 बार में आएगा, 10 बार में आएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि वह नहीं आएगा। आप भविष्य है, आपको जितना सुंदर आप अपने को बनाएंगे, हमारा देश उतना ही सुंदर बनेगा। तो इस कविता के माध्यम से मैं आप लोगों के अंदर एक बोध कराना चाहता हूं कि आप अपने साथ साथ जितने भी आप लोगों के सानिध्य में लोग हैं, उनके अंदर आशा का संचार भरिए और अपने अपने कार्यों से उनको प्रभावित कीजिए। कोई भी जीवन में कोई भी कठिन कार्य नहीं है। तो प्यारे विद्यार्थियों, हम लोग धीरे धीरे कई पार्ट में इसका अर्थ समझेंगे। एक बार
मैं इस कविता को फिर पढ़ूंगा, आप लोग सुनिए। आप लोग हमसे भी अच्छी कविता का सस्वर वाचन कर सकते हैं। कविता की खूबसूरती यही है कि आप लोग जितना इसका कविता पाठ करेंगे उतना ही अर्थ अपने आप निकलता जाएगा। तो एक बार मैं फिर से कविता का वाचन करूंगा, आप लोग ध्यान से सुनिए। और लास्ट में, अंत में मैं आपको कुछ प्रश्न दूंगा, और प्रश्न आप या तो अपने से समझ के लिखिए, कहीं से आप हालांकि खोज के लिख सकते हैं, लेकिन किसी को आप इतना मत, जैसे माता पिता से उनको बहुत ज्यादा डिस्टर्ब मत कीजिएगा। जो समझ में आता है, हम तो अब ऐसे ही आप लोगों से मिलते रहेंगे, और मैं एक एक बातों को आप लोगों से हम लोग चर्चा करेंगे। चर्चा करके जो इसके भाव हैं, अर्थ है या प्रश्न उत्तर है, उसको हम लोग जानेंगे। अगर इस पाठ का अर्थ हम लोग समझ गए या इस पाठ को अच्छी तरह समझ गए तो निश्चित रूप से हम लोगों का जीवन उत्तरोत्तर बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छी आशावादी कविता है निराला जी की कोई भी कविता है पढ़ने के बाद हृदय जो है ना जोश से भर जाता है। प्यारे विद्यार्थियों, एक बार फिर से सुनिए कविता। अभी न होगा मेरा यन, अभी न होगा मेरा यन, अभी अभी तो आया है मेरे वन में मृदुल वसंत, अभी न होगा मेरा अंत। हरे हरे पात कलियां, हरे हरे पात डालियां, कलियां कोमल गात, मैं ही अपना स्वप्न मृदुल कर फेरूंगा निद्रित कलियों पर, जगा एक प्रत्यूष मनोवार, पुष्प पुष्प से तंद्रालस लाल साखी चलूंगा मैं, अपने नव जीवन का अमृत सहर्ष सींच दूंगा मैं, द्वार दिखा दूंगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनंत, अभी न होगा मेरा यन, अभी न होगा मेरा यन, अभी न होगा मेरा यन। और मुझसे मैं आप लोगों से उम्मीद करता हूं कि इस कविता को आप लोग कई बार पढ़िएगा, और एक नहीं अगर 10 दिन के बाद इस कविता को अगर आप लोग अपने से लिख लिए और व्हाट्सएप कर देंगे, लेकिन अपने से पूरी कविता, मैं 1-2 बच्चों को यहाँ पर इस ऑनलाइन कक्षा के माध्यम से मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ। एक छात्रा माहिका है और एक छात्रा और है जिन्होंने अपना नाम नहीं लिखा था। बहुत ही खूबसूरत ढंग से एक वसंत का कविता लिखकर वसंत का चित्र बनाया था, बहुत खूबसूरत चित्र, तो अच्छा लगा। हालांकि उसमें पेरेंट ने भी उनका योगदान किया है। अच्छा लगता, पेरेंट माता पिता ने भी बच्चों का सहयोग भरपूर दे रहे हैं। तो इस ऑनलाइन कक्षा का बहुत बड़ी सार्थकता है। ऐसे चाहे स्कूल में हम लोग न होते हुए भी इसकी गैपिंग नहीं महसूस होती है। और हालांकि सभी बच्चों ने ऐसा करते हैं, लेकिन यह कि मैंने जिन भी पंक्तियों का अर्थ अगर आप समझना चाहेंगे तो छोटे छोटे आप प्रश्न पूछिएगा, तो मैं उसका उत्तर दूंगा। आप देंगे तो मैं उसको कलेक्ट करके मैं सभी का उत्तर दूंगा। आज के लिए मैं आपको कुछ प्रश्न देता हूं, आप लोग इसका उत्तर लिखिएगा। प्यारे बच्चों, आज के कक्षा के अंत में मैं आपको एक छोटा सा गृह कार्य देता हूं। आप अपनी समझ से इस गृह कार्य को करेंगे, और मैं इस गृह कार्य के माध्यम से
चाहता हूं कि आप लोग वसंत के बारे में क्या जानते हैं। तो आप लोग वसंत ऋतु के बारे में 2 लाइन, 4 लाइन, 10 लाइन, जितना भी आपके मालूम है या कहीं से भी जानकारियां इकट्ठा करके लिख सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि बहुत से बच्चे अभी ग्रुप में नहीं जोड़ पाए हैं, तो जो भी आपके मित्रों बच्चे होंगे जो इस ग्रुप से नहीं जुड़ पाए होंगे, उनको भी आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और दूसरी बात यह है कि जो भी पाठ से संबंधित आपको कोई शंका हो या कोई कंफ्यूजन हो, तो आप इस वीडियो के नीचे ही आप कमेंट में आप लिख दीजिएगा। उस कमेंट को हम पढ़ेंगे और फिर अगली कक्षा में उसका उत्तर हम आपको